So friends, after the great discussion and detailed discussion of male reproductive system, let us in this lecture conclude rather study about the FARS, that is a female reproductive system. This female reproductive system is broadly grouped into two parts, the external genitalias. जैसे ह्यूमन मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में एक्सटर्नल जेनिटेलिया में दो है, कौन से? पेनिस एंड स्क्रॉटम, एंड इंटरनल जेनिटेलिया एज दे आर इन्वॉल्व इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नेम्ड एज जेनिटल ऑर्गन्स. नाउ एक्सटर्नल जेनिटेलिया कंसिस्ट ऑफ फर्स्ट सिक्स पार्ट्स एंड अलोंग विद दीज टू, सो टोटल एट पार्ट्स इन एक्सटर्नल जेनिटेलिया, out of which first four are commonly known as vulva. External genitalia consist of labia majora, labia minora, mons pubis and clitoris. So these are the four major parts of vulva, that is external genitalia. Then we got vestibule, hymen, and these two are accessory glands. As we had studied in male reproductive system, there are three accessory glands: prostate, seminal vesicle, and Cowper's or Bartholin's gland. Now, one by one, let us discuss all these things. Internal genitalia, we have ovary, fallopian tube, uterus, and vagina present within the body, cannot be visualized from outside. These all are the parts can be visualized from outside. So we have these external genitalia and internal genitalia. Just to discuss with these external genitalia one by one, rather the four parts of the vulva. The first one is labia majora. Here labia refers to lip like structure. So first we'll discuss about vulva. Vulva consists of four major parts: labia majora, labia minora. Then third part is mons pubis, and fourth part is clitoris. So these are the four parts of vulva. इसमें से पहला is labia majora. Majora refers to major part. Labia is lip-like structure. So labia majora is सबसे पहला तो outermost structure. Prominent longitudinal fold. So it is outermost. So we can see कि ये जो part मैंने अभी आपको बताया है, इट इज जस्ट एन टेक्निकल व्यू में आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं. अपर लिप लाइक स्ट्रक्चर तो जो बाहर से दिखते हैं, दीज अपर लिप लाइक स्ट्रक्चर आर रेफर्ड एज लैबिया मेजोरा. सो दीज आर लॉन्जिट्यूडिनल, लॉन्जिट्यूडिनल इज वर्टिकल, लॉन्जिट्यूडिनल फोल्ड्स जो प्रोमिनेंटली वी कैन सी. सो लॉन्जिट्यूडिनल फोल्ड एंड दे आर प्रोमिनेंट, prominent folds. ये पहली बात हो गई regarding labia majora. Now these labia majora जो है, they are fleshy and forms the boundary of vulva. मतलब vulva जो है इसका ये complete boundary will be formed by this labia majora. This labia majora is homologous to scrotum. जैसे हमने कल देखा था scrotal sac is skin folds से बना हुआ है, skin का part है. Similarly labia majora is also a skin part. So this will be labia majora. Composition, it is consist of fatty tissues. Along with the fatty tissues, fibrous tissues and skin.
So somewhat fleshy part which protects the inner genitals of external genitalia. Means mons labia majora जो है ये अंदर के जितनी भी part external genitalia के ये सबको थोड़ी देर के लिए ऐसा अभी ये labia majora के दो parts है अंदर बाकी सारे parts है तो we can visualize or we can see one by one. Second one is labia minora. Now this labia minora here as refers to labia lip like structure minora is minor. These are some small skin folds. छोटे हैं. They are normally covered by labia majora. Now this so इनके बारे में अगर बोला जाए तो labia majora है कैसे है thin है और inner present inner to labia minora and thin and small smaller than majora इसलिए labia minora. Now this labia minora median median मतलब labia majora के बीच में आते हैं. labia majora इसके ऊपर रहेगा but ये जो दोनों रहेंगे ये blue color में जो draw किया है labia minora वाला part. अभी labia minora जो है यहाँ पे भी fuse हुआ है यहाँ पे भी fuse हुआ है. this one is anterior part this one is posterior part. so labia majora जो है इसके दोनों lips are being fused तो lips fused हुए है. anterior rear part भी fused है as well as posterior part भी fused है. this anterior part को we call it as propuse. ये जो anterior part है क्या बोलेंगे इसको नाम क्या देंगे हम लोग. so this will be propuse. ये हो गया क्या labia majora. ये वाले क्या हो गए labia minora. limje limo limo is labia minora o majora j. posterior part है. posterior part fuses जो होता है and forms forchet. ये वाला जो पार्ट है दिस इज नोन एज फोरचेट. सो हियर पोस्टीरियर पार्ट मींस लैबिया माइनोरा फ्यूजेस पोस्टीरियरली टू फॉर्म अ फोरचेट. सो दे विल फ्यूज एंड फॉर्म्स द फोरचेट. तो ये हो गया रिगार्डिंग लैबिया माइनोरा. तो हमारे पास में लैबिया मेजोरा एंड माइनोरा दोनों कवर हो गए. नाउ नेक्स्ट पार्ट जो है लैबिया मेजोरा लैबिया माइनोरा. नाउ आगे वाला पार्ट जो आएगा दैट विल बी अभी ये एक्सटर्नल जेनिटल यहां से हटा देंगे तो आपको यहां पे आई कैन राइट एक्सटर्नल जेनिटलिया का फर्स्ट पार्ट वॉल्वा कंसिस्ट ऑफ मेजोरा माइनोरा मॉन्स प्यूबिस क्लाइटोरिस. मेजोरा एंड माइनोरा वी हैड सीन. नाउ नेक्स्ट पार्ट इज मॉन्स pubis. Mons pubis is a fleshy elevation. Fleshy है और ये क्या है elevation है fleshy elevation. It is just above this propuse. propuse के ऊपर मतलब labia majora के ऊपर ये जो part है this will be mons pubis. अब यहाँ पे word pubis आया है means ये आपका pelvic girdle का pelvic bone का part है. जो पेल्विक गर्डल का हम लोग पेल्विक रीजन बोलते हैं आपने अगर पेल्विक गर्डल याद रहेगा तो ये जो पार्ट है तो यहाँ पे हम लोग बोलते हैं कि ये प्यूबिस पार्ट है. नाउ इज अ फ्लेशी इलिवेशन ऑफ अ बोन्स बराबर है. नाउ मॉन्स प्यूबिस जो है उसका आउटर पार्ट आउट एक्सटीरियरली लैबिया मेजोरा जाके फ्यूज हो जाएगा इंटरनली क्या रहेगा लैबिया माइनोरा रहेगा. नाउ मॉन्स प्यूबिस फ्लेशी पार्ट है ये एंड लैबिया मेजोरा दोनों के ऊपर मतलब मॉन्स प्यूबिस प्लस लैबिया मेजोरा के ऊपर यू विल हैव अ प्यूबिक हेयर्स. वी हैड लास्ट मॉड्यूल में हमने सीखा था कि सेक्स हार्मोन लाइक ईस्ट्रोजन की वजह से सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर में आउट ग्रोथ ऑफ हेयर्स अराउंड द सेक्स ऑर्गन होता है. तो दिस हेयर हियर वी कैन से कि लैबिया मेजोरा और माइनोरा दोनों के ऊपर आएंगे. नाउ हियर
नेक्स्ट जो ऑर्गन है मॉन्स प्यूबिस के पास में, सो दिस विल बी मॉन्स प्यूबिस. नाउ वी आर जस्ट ट्राइंग टू होल्ड ऑन टू दिस ऑर्गन दैट इज नोन एज क्लाइटोरिस. ये डायग्राम ऐसा आपको एग्जाम में नहीं आएगा, बट एक टेक्निकल वे में हर एक पार्ट का पोजिशनिंग एंड फंक्शन सीखने के लिए दिस इज इंपॉर्टेंट. क्लाइटोरिस इज मेड अप ऑफ इरेक्टाइल मसल्स. नाउ रिमेंबर ह्यूमन मेल में इरेक्टाइल मसल्स आर कॉर्पस, कॉर्पस स्पॉन्जियोसम मीन्स अपॉन स्टिम्युलेशन, अपॉन स्टिम्युलेशन द मसल्स विच इरेक्ट इलोंगेट्स बिकम्स हार्ड. यहां पे कॉर्पस स्पॉन्जियोसम वो क्लाइटोरिस में है. तो क्लाइटोरिस इज सपोज टू बी द होमोलोगस टू द पेनिस. पेनिस इज इन मेल, क्लाइटोरिस इज इन फीमेल. तो हम लोग बोलते हैं इट इज अ स्मॉल इरेक्टाइल ऑर्गन प्रेजेंट एट द एंटीरियर एंड ऑफ लैबिया. एंटीरियर एंड कहकर लैबिया मेजोरा इरेक्टाइल टिश्यू है एंड होमोलोगस टू किसके बारे में है, किसके किसके होमोलोगस टू है, पेनिस के होमोलोगस. नाउ वी हैव अ नेक्स्ट पार्ट. अभी नाउ वी हैड कवर्ड 1, 2, 3, 4 वॉल्वा के चार पार्ट कवर कर लिया. अभी बचा कौन सा हमारे पास में, तो वी गॉट दिस वन दैट इज वेस्टिब्यूल. वेस्टिब्यूल इज अ डिप्रेशन ओवर दिस पार्ट. सो फॉर एग्जाम्पल आप थोड़ा मेरा हाथ की तरफ देखेंगे तो कंसिडर करो ये पूरा ये वाला पार्ट है. मतलब यहां पर आपको लैबिया मेजोरा है, इंदर लैबिया माइनोरा है, यहां पे आपको वो ऊपर वाला पार्ट प्रोप्यूस आया, ये फोरचेट आया, इधर आपको ऐसा थोड़ा गड्ढा दिखता है ये सेंटर पार्ट में. तो दिस वी कॉल इट एज अ स्मॉल डिप्रेशन. नाउ ये जो डिप्रेशन यहां पे है तो ये डिप्रेशन वी कॉल इट एज वेस्टिब्यूल. सो वेस्टिब्यूल के बारे में मीडियन वर्टिकल डिप्रेशन इन शॉर्ट बोला जाए तो वेस्टिब्यूल टिब्यूल इज अ वर्टिकल डिप्रेशन. वर्टिकल डिप्रेशन ये गड्ढा है और ये गड्ढे में हमारे पास में दो ओपनिंग है. तो यहां पे अपर जो ओपनिंग है, अपर और यू कैन यूज द वर्ड एंटेरियर साइड को जो ओपनिंग है, एंटेरियर साइड को दैट इज एन ओपनिंग ऑफ यूरेथ्रा. एंड पोस्टीरियर और बिलो लोअर साइड में ओपनिंग ऑफ वजाइना, ओपनिंग ऑफ वजाइना. नाउ ये सारे ऐसे पार्ट्स है रादर ओपनिंग ऑफ वजाइना. वजाइना इज अ पैसेज. सबसे पहले हमने दुनिया देखी तो देखने के लिए ये रोड से बाहर आए. ट्राई टू रिमेम्बर दिस. हम सब लोग ऐसा कोई नहीं कि वो दूसरा कहीं से आके बैठा और मैं आया हूं. नहीं नहीं हम सब ये गोले के तो ये गोले पे रहना, दूसरे गोले से नहीं आए हुए. तो यहां पे हम लोग देखते हैं कि लोअर पार्ट है, लोअर पार्ट से क्या ओपनिंग आएगा, वजाइना का ओपनिंग आएगा. सो ये रहा वेस्टिब्यूल के बारे में. नाउ लास्ट पार्ट है, दैट लास्ट पार्ट इज अ हाइमेन. हाइमेन इज अ थिन म्यूकस मेम्ब्रेन. सपोज इफ दिस वन इज द वजाइनल पार्ट है, ओपनिंग है, ये वजाइनल पार्ट इज पार्शियली ऑक्लूडेड by membranous part. So we have a hymen. It is composed of what we can say, it is a membrane, membranous part. Now this hymen as a membranous part की अगर बात करेंगे तो thin layer है and partially covers or occludes. Word यहाँ पे याद रखना है, partially it either cover or occlude the vagina. So it occludes और पार्शियली कवर्स. क्या क्या कवर करता है ये, वजाइना को. बट इन इनिशियल फेजेस वंस द सेक्सुअल इंटरकोर्स टेक्स प्लेस दिस हाइमेन इट ब्रेक्स. तो प्रीवियसली दैट प्रेजेंस ऑफ हाइमेन वाज थॉट टू बी द साइन ऑफ वर्जिनिटी, बट नॉट नाउ. नाउ ड्यू टू हार्मोनल चेंजेस, इम्बैलेंसिंग, स्पोर्ट्स, अदर एक्टिविटी, देयर मे बी अ चांस ऑफ ब्रेकिंग हाइमेन एट अ अर्ली एजेस. ऑलराइट, सो दीज आर द पार्ट्स ऑफ एक्सटर्नल जेनिटेलिया. एक्सटर्नल जेनिटेलिया की ये सारे पार्ट के बाद में अनदर थिंग इन एक्सटर्नल जेनिटेलिया इज प्रेजेंस ऑफ ग्लैंड्स, एक्सेसरी सेक्स ग्लैंड्स. उसमें से
एक ग्लैंड आई जस्ट एक्सप्लेन हियर एंड बाद में दूसरा वाला, अभी ये यहां पे इसका पोजिशनिंग है तो आई जस्ट एक्सप्लेन इट हियर. नाउ देयर इज अ पेयर ऑफ दीज ग्लैंड, ये दोनों ग्लैंड का पेयर यहां पे है. तो दीज आर नोन एज ग्रेटर वेस्टिब्यूल्स, वेस्टिब्युलर ग्लैंड, और दूसरा नाम उसको बार्तोलिन ग्लैंड है. सो आई यूज द वर्ड वेस्टिब्युलर ग्लैंड. अभी पेयर है प्रेजेंट ऑन ईदर साइड ऑफ द ओपनिंग ऑफ वजाइना, ऑन ईच साइड ऑफ लैबिया मेजर एंड माइनोर. सो प्रेजेंट ऑन ईदर साइड ऑफ द लैबिया मेजर, वन ऑन ईच साइड ऑफ वजाइना ओपनिंग, वजाइना के ओपनिंग के बाजू में है. सो वेस्टिब्युलर ग्लैंड है. सो कहां पे प्रेजेंट है वेस्टिब्युलर ग्लैंड? ऑन ईदर either side of vagina and internally to the labia majora. Now basic function jo hai vestibular gland ka, this vestibular gland is homologous or function is similar to Cowper's gland or Bartholin's gland. Matlab yahan pe dekho male reproductive system aur female reproductive system mein homology hai. Homology in the sense organs performing similar kind of functions. So here homology with respect to the function है, is similar to Cowper's और Bartholin gland है. कौन सा? Vestibular. Vestibular gland को दूसरा नाम क्या बताया हम लोगों ने अभी यहाँ पे? Just Bartholin gland. So vestibular gland और Bartholin gland. अच्छा, vestibular and Bartholin. Cowper's को दूसरा नाम क्या बोला था हमने? Bulbo urethral gland. थोड़ा सा गड़बड़ नहीं करना है, या जैसा मेरा हुआ है. Vestibular gland और Bulbo urethral. ये होमोलॉगस है. वेस्टिबुलर कहां पे? फीमेल में. बल्बो यूरेथ्रल कहां पे? मेल में. अनदर नेम टू वेस्टिबुलर इज बार्तोलिन. सो वेस्टिबुलर बार्तोलिन मेल में, काउपर्स बल्बो यूरेथ्रल. सो ट्राई टू रिकॉल दीज नेम्स. सो यहां पे वी हैड द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ एक्सटर्नल जेनाइटलिया. नाउ आफ्टर दिस बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ एक्सटर्नल जेनाइटलिया, लेट अस move on to the another accessory gland that is known as breast, or we'll call it as a mammary glands. This is the gland jo hame food, rather ek immunity, immune food ya food provide karta hai in our early ages. Barabar hai? To here when we consider another accessory gland, that is breast or mammary gland. देखा जाए तो this breast or mammary gland जो है, it is modified sweat gland. Modified sweat gland, and it is highly under the control of estrogen. ये ह्यूमन मेल में भी है, लेकिन इस्ट्रोजन नहीं इसलिए डेवलप नहीं होता है. बराबर एक नहीं है? हाँ. सो हियर वी से कि मेमोरी ग्लैंड्स हैं. नाउ मेमोरी ग्लैंड्स का डिस्क्रिप्शन, दे आर राउंडेड कॉन्वेक्स बॉडीज, पेयर ऑफ ग्लैंड्स है. लोकेशन इनका, द लोकेशन इज दे आर इन द चेस्ट रीजन, इन अ पेल्विक नहीं पेक्टोरल कैविटी या पेक्टोरल स्पेस. व्हाट इज द पेक्टोरल? डू यू रिमेम्बर? पेक्टोरल गर्डल्स. दिस वन क्लाविकल स्कैपुला फॉर्म्स पेक्टोरल गर्डल. एंड दूसरा गर्डल कहां पे? पेल्विक गर्डल. गर्डल इज अ स्ट्रॉन्ग बोन जिसपे बाकी बोन्स एंड मसल्स दे रिसाइड. सो हियर दे आर बीइंग प्रेजेंट इन द चेस्ट रीजन और pectoral region. So we can write mammary gland present in the chest or pectoral region between second to sixth thoracic vertebra. Second to sixth thoracic vertebra के बीच में किसका location है? Modified sweat gland called as mammary glands. ये mammary glands के ऊपर
जो टिप वाला पार्ट है दैट इज नोन एज निप्पल, एंड अराउंड दैट इन द सेंस अगर ये मेमरी ग्लैंड है ह्यूमन फीमेल में, मेमरी ग्लैंड का दिस टिप वाला पार्ट इज अ निप्पल, एंड अराउंड दैट यू गेट अ ब्राउनिश पार्ट, दैट ब्राउनिश पार्ट इज नोन एज ए रियोला. सो ये दोनों पार्ट याद रखो, द पार्ट फ्रॉम वेयर द मिल्क इज बींग डिलीवर्ड इज द निप्पल, एंड द ब्राउनिश और फेंट ब्राउन पार्ट, पिंकिश पार्ट अराउंड द डार्क ब्राउन पार्ट इज अ एरियोला. सो वी गॉट टू पार्ट, दैट इज सर्क्यूलर बेस जो है इट इज एरियोला, दिस वन एरियोला इज सर्क्यूलर बेस. सो टिप इज निप्पल, एंड जो सर्क्यूलर बेस है नोन एज एरी एरियोला एरियोला. ऑलराइट, सो दिस इज द इनिशियल इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग मेमोरी ग्लैंड्स. नाउ लेट अस गो विथ द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ दिस मेमोरी ग्लैंड, वेयर ईच मेमोरी ग्लैंड कंसिस्ट ऑफ, अभी मेमोरी ग्लैंड्स में क्या प्रेजेंट है. सो वी से हियर वी हैव मेमोरी ग्लैंड के इनसाइड, व्हाट आर द इनसाइड ऑफ ग्लैंड. सो इनसाइड ऑफ ग्लैंड कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स, वन इज एक पार्ट है अल्वेओलार पार्ट, एंड दूसरा इज ट्यूब्यूल्स, और वी कॉल देम एज लैक्टिफेरस डक्ट. लैक्टी लैक्टी हियर लैक्टोज मिल्क, फेरस डक्ट इज अनदर पार्ट. सो कंसिस्ट ऑफ फैटी कनेक्टिव टिश्यू एंड लैक्टिफेरस पार्ट. तो अल्वेओलर पार्ट में जनरली वी हैव अ फैटी कनेक्टिव टिश्यू एंड लैक्टिफेरस डक्ट. हियर ईच ब्रेस्ट और ईच ग्लैंड डिवाइड इंटरनली इनटू 15 to 20 मेमोरी लोब्स. सो हियर फैटी कनेक्टिव टिश्यू है, डिवाइड गेट डिवाइडेड इंटू 15 to 20 मेमोरी लोब्स. यहां पे अभी आपको एक के बाद एक व्हाट आर द बेसिक पार्ट्स. सो 15 to 20 क्या याद रखना है, तो 15 to 20 क्या है, यहां पे इरेगुलरली शेप्ड मेमोरी लोब्स है. नाउ दीज मेमोरी लोब्स कंसिस्ट ऑफ दीज लैक्टिफेरस डक्ट्स, मतलब 15 to 20 मेमोरी लोब्स है, ये जब एक साथ आते हैं और इनके जो डक्ट्स एक साथ आ जाएंगे सो दे विल फॉर्म दिस लैक्टिफेरस डक्ट विच ओपन्स इनटू दिस टिप पार्ट दैट इज निप्पल पार्ट. नाउ ईच लोब में जाएंगे हम लोग, ये जो 15 to 20 लोब्स है हर एक लोब के अंदर क्या क्या स्ट्रक्चर्स हैं, तो ईच लोब कंसिस्ट ऑफ अल्वेओलर ग्लैंड. अल्वेओलर ग्लैंड, ये अल्वेओलर ग्लैंड में सपोज अभी इसमें इसमें बहुत सारे स्ट्रक्चर्स है, एक छोटा स्ट्रक्चर है ये अल्वेओलर ग्लैंड है. सो दिस विल बी अल्वेओलर ग्लैंड, ये क्या करेगा, इट विल सिक्रीट मिल्क, नॉट ओनली विल सिक्रीट इट विल स्टोर द मिल्क फॉर सम टाइम. सो सिक्रीशन एंड स्टोरेज डन बाय अल्वेओलर ग्लैंड, ठीक है. तो अभी ये स्टोर कहां करेगा, इसके अंदर जो स्पेस है, अभी ये इसके सेल्स है सिक्रेटरी सेल्स, ये क्या करेंगे, दे विल सिक्रेट मिल्क एंड थोड़ी देर के लिए क्या करेंगे आप इनको स्टोर करेंगे. तो ये जो जगह है इसको हम लोग बोलते हैं इसका ल्यूमेन. अब कोई भी ट्यूब ले लो, ट्यूब का अंदर वाला पार्ट, आप इंटेस्टाइन की भी बात करते हो तो इंटेस्टाइन है, उसका अंदर वाला पार्ट जो है दिस इज ल्यूमेन. सिमिलरली अल्वेओलर ग्लैंड विच सिक्रेट्स मिल्क, उसका छोटा सा स्पेस इज ल्यूमेन. नाउ दिस मेमोरी ट्यूबुल जो है ये अल्वेओलर जो है अल्वेओलर है, अभी इसके आगे क्या होता है देखो, अल्वेओलर ओपन्स इनटू स्ट्रक्चर हियर, ये वाला स्ट्रक्चर दैट इज कॉल्ड एज मेमोरी ट्यूब्यूल. आपको ये सीक्वेंस याद रखना है कि मिल्क कहां प्रोड्यूस हो रहा है कैसे हो रहा है, तो एक बार ये सीक्वेंशियल फॉर्मेट में आपने लिख दिया आपका काम हो गया. मेमोरी ट्यूब्यूल के बाद में व्हाट वी हैव नेक्स्ट इज बहुत सारे मेमोरी ट्यूब्यूल, अभी ये एक बताया है ऐसा दूसरा ऐसा तीसरा ऐसा चौथा, तो बहुत सारे ये अल्वियोला एक साथ आ जाएंगे और ये सबके क्या मेमोरी सबके ओपनिंग मेमोरी ट्यूबुल्स
एक साथ आएंगे एंड दे विल फॉर्म अ कॉमन डक्ट एंड दिस कॉमन डक्ट वी कॉल इट एज एम्प्यूला. क्या फॉर्म करेगा वो? एम्प्यूला. और ऐसे एम्प्यूला जो है ये एम्प्यूला एक साथ आएंगे, दो चार एम्प्यूला एक साथ आएंगे ऐसे, ये एम्प्यूला गया, ये एम्प्यूला आ गया, ये ऐसा एक साथ आएगा. एक साथ आने के बाद में यहां पे या इसके आगे दे विल फॉर्म अ लैक्टिफेरस डक्ट. सो देखो अभी यहां पे इनिशियली फर्स्ट टाइम आप जब पढ़ेंगे तो आपको लगेगा यार सर ये बहुत कंफ्यूजिंग है. आप एक बार पढ़ो, राइट डाउन द फ्लो चार्ट. फ्लो चार्ट क्या है यहां पे? सबसे पहला देखो अभी डिवीजन में कैसे गए हम लोग. सबसे पहला वी हैव अ ब्रेस्ट. ब्रेस्ट को हमने डिवाइड किया मेमोरी लोब्स का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट इज अल्वियोलर ग्लैंड. दिस अल्वियोलर ग्लैंड ऑलराइट. दिस अल्वियोलर ग्लैंड का ओपनिंग इज क्या बताया मैंने अभी आपको? ये मेमोरी ट्यूब्यूल. बहुत सारे मेमोरी ट्यूब्यूल्स विल यूनाइट टू फॉर्म मेमोरी एम्प्यूला. दीज मेमोरी एम्प्यूलाज विल ओपन एज अ लैक्टिफेरस डक्ट. लैक्टिफेरस डक्ट आउटसाइड किस पे आएंगे वो? तो टिप ऑफ द ब्रेस्ट. सो एक बार ये सीक्वेंस याद आ गया, बाकी याद रखने की जरूरत नहीं आपको. तो यहां पे दीज लैक्टिफेरस डक्ट का होना बहुत बहुत जरूरी है. तो हियर ये बेसिक स्ट्रक्चर हो गया रिगार्डिंग किसके बारे में? तो मेमोरी ग्लैंड और द ब्रेस्ट. सो हियर व्हेन वी गो इन डिटेल विद दीज स्ट्रक्चर, सो एक क्विक शॉर्ट क्विक टाइम में रिकैप करने के लिए क्या क्या याद रखना है. बाकी ब्रेस्ट के बारे में कुछ भी याद मत करो. ये अगर फ्लो चार्ट आप याद करते हैं एंड दिस इज द बेस्ट मेथड. अभी इसको आप सिमिलरली किसके साथ कंपेयर कर सकते हैं? तो यू गो एंड कंपेयर दिस टू ह्यूमन एक्सक्रेटरी सिस्टम, जहां पे आपको देखो मेजर कैलिक्स माइनर कैलिक्स याद है कि नहीं है? हाँ. तो कलेक्टिंग डक्ट, कॉमन कलेक्टिंग डक्ट, आप वो सीक्वेंस एक बार याद करने की कोशिश करो. जैसा एक के बाद एक सीक्वेंस आपको याद हो गया वैसा ये भी याद हो जाएगा. ऑलराइट. सो मेमोरी ग्लैंड से मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड, राउंडेड कॉन्वेक्स पार्ट है. लोकेशन कहां पे? सेकंड बिटवीन सेकंड टू सिक्स थोरेसिक वर्टिब्राई, अपने थोरेसिक वर्टिब्राइस इसके बीच में सेकंड टू सिक्स में रहेगा. देन इसका जो कोनिकल टिप है और उसका बेस है, तो द टिप इज कॉल्ड एज निपल, बेस इज कॉल्ड एज एरियोला. देन अपार्ट फ्रॉम दिस इंटरनली देखा जाए तो ग्लैंड कंसिस्ट ऑफ फैटी कनेक्टिव टिश्यू एंड लैक्टिफेरस डक्ट. फैटी कनेक्टिव टिश्यू इंटर्न कंसिस्ट ऑफ, फैटी कनेक्टिव टिश्यू मतलब इसमें फैटी कनेक्टिव टिश्यू आएंगे, ब्लड वेसल्स आएंगे, लिम्फेटिक वेसल्स आएंगे, बाकी भी स्ट्रक्चर्स आते हैं, मस्कुलर स्ट्रक्चर्स. सो फैटी कनेक्टिव टिश्यू इजली बिकम्स व्हाट वी कैन से कंसिस्ट ऑफ व्हाट वी कैन से 15 टू 20 लोब्स, मेमोरी लोब्स. देन ईच मेमोरी लोब्स कंसिस्ट ऑफ व्हाट? या फंक्शनल यूनिट कॉल्ड एज अल्वियोलर ग्लैंड्स. देन मेमोरी ट्यूब्यूल्स, मेमोरी एम्प्यूला एंड लैक्टिफेरस डक्ट, जहां पे ये ओपन होता है. इस सारा डेवलपमेंट जो है इज स्ट्रांगली अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ विच हार्मोन? तो इट इज ईस्ट्रोजन. सो वी हैव ईस्ट्रोजन एज अ हार्मोन जो डेवलपमेंट ऑफ दिस ब्रेस्ट काम करता है. दैट इज वाई आफ्टर या इन द एज ऑफ एडोलेसेंस, कल पिछले मॉड्यूल में भी हमने डिस्कस किए थे कि एज ऑफ एडोलेसेंस में ये पूरा हमने पढ़ा था कि एज ऑफ एडोलेसेंस में ही ईस्ट्रोजन रिलीज होता है. देन ओनली डेवलपमेंट ऑफ मेमोरी ग्लैंड और द ब्रेस्ट विल टेक्स प्लेस. एंड नॉट ओनली ईस्ट्रोजन, यहां पे हार्मोनल कोऑर्डिनेशन में आपने देखा रहेगा दो और हार्मोन काम करते हैं. एक है LTH लैक्टोट्रॉपिक हार्मोन विच हेल्प्स इन द प्रोडक्शन ऑफ मिल्क, एंड दूसरा यहां पे काम करेगा दैट विल बी प्रोजेस्टेरॉन. तो आप वहां पे जाके वापस एक बार देख सकते हैं. प्रोजेस्टेरॉन के साथ साथ ऑक्सीटोसिन भी यहां पे हेल्प करता है. तो इफ यू रिमेम्बर ऑक्सीटोसिन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर इजेक्शन ऑफ मिल्क, बट यहां पे LTH लैक्टोट्रॉपिक हार्मोन प्रोडक्शन ऑफ मिल्क, यहां पे ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरॉन डेवलपमेंट ऑफ मेमोरी ग्लैंड्स ड्यूरिंग द प्रेगनेंसीज. तो ऑल दीज आर द बेसिक फंक्शंस व्हिच आर बीइंग परफॉर्म बाय दिस मेमोरी ग्लैंड्स. तो
this is how we had finished with the small part of external genitalia, which consists of vulva, two more parts, one is hymen, another is vestibule, and two accessory gland. One was, which one? That we had seen, known as Bartholin's gland, or another name to Bartholin gland is vestibule. Vestibule kya kar raha hai? Secretes sticky fluid, which is responsible for lubrication of vagina during sexual intercourse. तो इसमें से आप बहुत सारे क्वेश्चंस तैयार कर सकते हैं. ईच क्वेश्चंस को से आपको बेसिक इंफॉर्मेशन याद रख के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एमसीक्यू जो हम सॉल्व करते हैं तो वो कर सकते हैं. एनसीईआरटी का वर्ड टू वर्ड अलोंग विद एक्स्ट्रा बेस इंफॉर्मेशन से आपको दिया है, तो एनसीईआरटी को 50 बार पढ़ना मत भूलिए. थैंक यू.